जानवरों से जुड़े गजब के फैक्ट्स। फैक्ट नंबर 1, क्या आप जानते हैं एक ऐसी पक्षी जो सिर्फ छूने से मर जाती है, उसका नाम टिटोनी पक्षी है। फैक्ट नंबर 2, दोस्तों एक ऐसा जानवर जो लोहे और कील को भी हजम कर सकता है, उसका नाम मगरमच्छ है। नंबर 3, दुनिया की एकमात्र ऐसी पक्षी जिसके पंख नहीं होते, उसका नाम कीवी पक्षी है। फैक्ट नंबर 4, किस जीव की हड्डी दुनिया में सबसे ज्यादा मजबूत होती है, उस जीव का नाम बाघ है। फैक्ट नंबर 5, क्या आपको पता है दुनिया का सबसे बदसूरत जीव कौन सा है? नहीं पता तो जान लीजिए, उस जीव का नाम ब्लोफिश है। इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।